Good morning students, welcome to English class. So students, in our previous class we learnt about ism or helping verb. In today's class we will do chapter 14 was verb. So students, kal bhi humne present time ke liye jo helping verb use ki thi wo kya thi, is am are. Aur was verb ko hum kiske liye use karenge, past time ke liye. Can be used as main verbs, can be used as helping verbs. So she was present in class. Wo class mein present thi. They were happy. Ve khush the. Aur helping verb ke roop mein kaise karenge? She was going to the market. Wo market ja rahi thi. We were listening. Hum sun rahe the. So yahan par main verb kya ho gaya? Going matlab jana. Listening सुनना. सो ये क्या है, यहाँ पर वाज और वर्ब को हमने कैसे यूज़ किया, हेल्पिंग वर्ब के रूप में. और इन सेंटेंसेस में शी वॉज प्रेजेंट इन द क्लास. सो वॉज क्या है, मेन वर्ब के रूप में है. और वर्ब भी क्या है, मेन वर्ब के रूप में. दिस शोज डूइंग वर्ड्स इन पास्ट टाइम. तो पास्ट टाइम में जो भी काम हमने किया है ये वाज वर्ब क्या है उसको शो करते हैं. We have already learnt that the main verb are used in different ways to show when a work is done. In the present time, in the past time or in the future time. So, हमने पहले भी ये learn किया है कि जो main verb है वो use किए जाते हैं different तरीक़ों से, present time को show करने के लिए, past time को और future time को. We have learnt the use of ism are, which are verbs of present time, present tense. So हम क्या है अभी ने previous chapter में ये learn कर चुके हैं. Verbs like was, were can be used as main verb and helping verb. So इसी तरह से क्या है, was, were को भी हम main verb और helping verb के रूप में use कर सकते हैं. They show time of action or work that is gone by or the past. So ये कौन से time को show करते हैं, past time ko. So they are verbs in the past tense. Let us study these sentences and note the main verb and helping verb. So isme kya hai, hame main verb aur helping verb ko dekhna hai ki kis sentence mein was verb ko main verb mein ya helping verb mein use kiya gaya hai. I was in the kitchen. Main kitchen mein thi. So main verb kya hai yahan par, was. Was ko main verb use kiya gaya hai. The pictures were on the wall. So यहाँ पर verb को क्या है, main verb के रूप में use किया गया है. The teacher was teaching. So यहाँ पर main verb क्या है, teaching, पढ़ाना. So was क्या है, helping verb. The boys were laughing. लड़के हंस रहे थे. So laughing क्या है, main verb, और verb क्या है, helping verb. Okay students, next is we learn a doing word or a verb is used in different forms according to the time of action. ये हमने पीछे पढ़ा है कि time of action के according हम verb को use करते हैं different form में. The above sentences shows that the verb is in past time or past tense. ये past tense के words हैं सभी. Note the main doing words or verb in the above sentences. The main verb used in sentences 1 and 2 was and were. So main verb कहाँ पे use हुई है, first and second sentence में. Whereas in the sentences number 3 and 4 the words was and were help the verb in ing form. So they are helping verb, they show past time. और 3 or 4 sentence में क्या है, ing verb को ये क्या कर रहे हैं, helping verb के रूप में use किया गया है. Use of was, were as helping verb. So helping verb के रूप में हमें इस कैसे use करेंगे, we have to use some helping verbs to support ing form of verb. So ing form of main verb को support करने के लिए हम was और were को helping verb के रूप में use करते हैं. Was and were shows doing words in past time. We use was, were as helping verbs for ing form of verbs in past tense. सो पास्ट टेंस में ing फॉर्म ऑफ वर्ब्स को उसके हेल्पिंग वर्ब के रूप में हम किसे यूज़ करेंगे, वॉज एंड वर्ब को. फॉर एग्जाम्पल द मैन वॉज राइडिंग अ हॉर्स.
सो यहाँ पर मेन वर्ब क्या है, राइडिंग, और हेल्पिंग वर्ब वॉज. नेक्स्ट सेंटेंसेस, द प्रिंसिपल वॉज गिविंग अ स्पीच. सो यहाँ पर मेन वर्ब क्या है, गिविंग, देना. वॉज क्या है, हेल्पिंग वर्ब. द स्टूडेंट्स वर स्टडिंग. द बेलून्स वर फ्लाइंग इन द एयर. सो इसमें क्या है, वॉज वर्ब को हेल्पिंग वर्ब के रूप में यूज किया गया है. नेक्स्ट है, फिल इन द ब्लैंक्स विद वॉज वर्ब. सो इन सेंटेंसेस को हमें रीड आउट करना है और वॉज और वर्ब को फिल करना है. सो वही है स्टूडेंट्स, इसमें जहाँ पर क्या है, सिंगल की बात होगी, सिंगुलर की, तो वहाँ वॉज यूज़ होगा, और प्लूरल होगा तो वहाँ क्या यूज़ करेंगे हम, वर. द फ्लावर्स वर ब्लूमिंग. सुधीर वॉज ईटिंग ए पिज़्ज़ा. तो यहाँ पर क्या था, फ्लावर्स, एक फ्लावर की नहीं, कई फ्लावर्स की बात हो रही है, तो हमने क्या यूज़ किया है, वर. और सुधीर, सुधीर क्या है, हम सिंगल पर्सन की बात कर रहे हैं, तो क्या यूज़ करेंगे, वॉज. आई वॉज ड्रीमिंग ऑफ ए फेरी. यू, यू वर ड्रिंकिंग जूस. सो यहाँ पर ये आई के साथ वॉज यूज होगा और यू के साथ वर. द ट्रेन वॉज लीविंग द स्टेशन. सो ट्रेन, एक सिंगल ट्रेन की बात कर रहे हैं, तो इसलिए वॉज यूज़ किया है. ओके स्टूडेंट्स, तो सभी सेंटेंसेस को अच्छे से रीड आउट करना है और उसमें वाज और वर को फिल करना है. नेक्स्ट है, फिल इन द ब्लैंक्स विद वॉज वर एंड आईएनजी फॉर्म ऑफ वर्ब. सो क्या है कि हमें ब्रैकेट्स में क्या है, वर्ब दी गई है, उसके साथ हमें आईएनजी यूज़ करना है, और यहाँ पर देखना है कि उसके साथ हेल्पिंग वर्ब वाज आएगा या वर. द बेबी, हम एक बेबी की बात कर रहे हैं, तो द बेबी वॉज स्लीपिंग, बच्चा सो रहा था. नेक्स्ट है, द सोल्जर्स वर फाइटिंग. सो सोल्जर्स क्या है, एक से ज़्यादा है, तो इसलिए वर फाइटिंग. फादर वाज गिविंग मनी टू हिज फ्रेंड. नेक्स्ट है स्टूडेंट्स, द कैट वाज रनिंग आफ्टर द माउस. द डॉग वाज बार्किंग. सो इसी तरह से सभी सेंटेंसेस को आपको बहुत अच्छे से रीड करना है और इनकी प्रैक्टिस करनी है. नेक्स्ट है, यूज ऑफ वॉज वर्ब एज वर्ब्स. वॉज वर्ब कैन बी यूज्ड एज मेन वर्ब. फॉर एग्जांपल, अमीना वाज वेरी स्लिम. आई वाज इन माय क्लास. सो इनमें क्या है, हम वॉज वर्ब को मेन वर्ब के रूप में यूज़ कर रहे हैं. फिल इन द ब्लैंक्स विद वॉज वर्ब. सो सेंटेंसेस दिए गए हैं, इसमें जो फिलअप है वहाँ पर आपको वॉज और वर्ब को फिल करना है. ऑल द फोर हॉर्सेस वर ब्राउन. सो हम क्या है, फोर हॉर्सेस की बात कर रहे हैं, तो इसलिए क्या आएगा यहाँ पर, वर्ब. आई वॉज इन द पार्क. दे वर इन ट्रबल. यू वर एंग्री. हरी वॉज अलोन एट होम. सो स्टूडेंट्स, इन सेंटेंसेस में आपको वॉज और वर्ब को फिल करना है. नेक्स्ट है, फिल इन द ब्लैंक्स एंड कंप्लीट द पैराग्राफ. सो इनमें आपको इन फिलअप्स को फिल करना है और इस पैराग्राफ को कंप्लीट रीड आउट करके इनमें आईएनजी फॉर्म को और वॉज वर्ब को भी फिल करना है. सो ब्रैकेट में हमें वर्ब दी गई है. सो आई वॉज राइटिंग अ लेटर टू सुनीता. मैं सुनीता को एक लेटर लिख रहा था. शी वॉज इन मुंबई. वो मुंबई में थी. वी वर फ्रेंड्स. हम क्या थे, दोस्त थे. शी वॉज इन माई स्कूल. वो मेरे स्कूल में थी. वी वर इन द सेम क्लास. आई वॉज टेलिंग हर अबाउट द स्पोर्ट्स डे इन आवर स्कूल. सो मैं उसे क्या है, अपने स्कूल के स्पोर्ट्स डे के बारे में बता रहा था. आई वॉज मिसिंग हर. मैं उसे बहुत मिस कर रहा था. आई रिमेंबर. वी वर प्रैक्टिसिंग फॉर अ रेस. मुझे याद है कि हम क्या है, एक रेस के लिए प्रैक्टिस कर रहे थे. शी वॉज टायर्ड. वो थक गई थी. आई वॉज टायर्ड टू. मैं भी थक गया था. वी वर सिटिंग इन द शेड ऑफ ए ट्री. तो हम क्या है, पेड़ की छाया के नीचे बैठे थे. अ मंकी वॉज सिटिंग इन द ट्री. सो मंकी भी क्या है, पेड़ पर बैठा था. वी वर ईटिंग सैंडविचेस. हम क्या है, सैंडविचेस खा रहे थे. द मंकी वॉज वॉचिंग अस. और मंकी क्या है, हमें देख रहा था. ही रन अवे विद आवर टिफिन. सो वो क्या है, हमारा टिफिन लेकर दौड़ गया वहाँ से.
सो इस तरह से स्टूडेंट्स आपको इस पैराग्राफ में वॉज और वर और हेल्पिंग वर्ब को फिल करना है. सो हैंस वी लर्नड, हमने इसमें क्या लर्न किया, वॉज वर्ब कैन बी यूज एज वर्ब एंड हेल्पिंग वर्ब. सो वॉज वर्ब को क्या है, मेन वर्ब और हेल्पिंग वर्ब के रूप में यूज़ कर सकते हैं. वर्ब्स एंडिंग इन आईएनजी फॉर्म कैन बी यूज ओनली विद द हेल्पिंग वर्ब. सो जिसमें हेल्पिंग वर्ब आईएनजी फॉर्म के वर्ब्स हैं उसमें हम क्या यूज़ करेंगे वॉज वर्ब को, हेल्पिंग वर्ब के रूप में. वॉज वर्ब, दीज आर वर्ब्स शोइंग पास्ट टाइम और द पास्ट टेंस. सो वॉज वर्ब हमें कहाँ क्या शो करते हैं, पास्ट टाइम्स को. ओके स्टूडेंट्स, सो लेसन को बहुत अच्छे से रीड आउट करना है और इसकी आपको इन फिलिप्स में जो भी बुक वर्क दिया गया है उसमें प्रैक्टिस करनी है. थैंक यू.